डेस्कटॉप कंप्यूटर में जब भी बीप साउंड की एरर आती है तब क्या करना है उसके बारे में आज बात करेंगे। सीपीयू को सबसे पहले स्विच ऑन कर लेंगे। सीपीयू को स्विच ऑन करने के बाद इसमें बीप साउंड आपको सुनाई देता होगा, तो उसके लिए हम सबसे पहले रैम को निकाल लेंगे और उसके दोनों स्लॉट को क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने के बाद रैम को इरेज़र की मदद से क्लीन कर लेंगे और रैम को बारी बारी इसमें लगा के देख लेंगे। ये प्रोसेस मैंने ऑलरेडी फॉलो कर ली है, उसके बावजूद इसमें साउंड की एरर अभी भी सॉल्व नहीं हुई है। इसलिए मेरे को लग रहा है इसमें रैम की सॉर्टिंग का इश्यू है, तो रैम को हम रिप्लेस कर लेंगे। ये नई रैम है 2 GB DDR2, तो इसको हम पुराने रैम की जगह पे लगा लेंगे। दोनों स्लॉट में से किसी भी स्लॉट में आप लगा सकते हैं। याद रहे स्लॉट वर्किंग कंडीशन में होने चाहिए। एक बात खास याद रखें कि इसमें रैम के बीच में एक नॉच आती है, उसको रैम के स्लॉट के हिसाब से उसको लगाना है, तब भी जाके ये फिट होगी। गलत तरीके से लगाएगी तो ये रैम डैमेज हो सकती है या फिर मदरबोर्ड या स्लॉट डैमेज हो सकता है। ऊपर से हल्के हाथों से प्रेस करेंगे, हल्के हाथों से प्रेस करते ही ये रैम लॉक हो जाएगी। रैम लॉक हो जाने के बाद हमको एक बार अपने हिसाब से देख लेना है। देखने के बाद इसको स्विच ऑन करेंगे। स्विच ऑन करने के बाद सीपीयू को स्विच ऑन करेंगे। सीपीयू को स्विच ऑन करते ही इसमें बीप की साउंड हट जाएगी और ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। थोड़ी देर के बाद बायोस की स्क्रीन आपको दिखाई देगी। तो इस तरीके से आप अपने कंप्यूटर में बीप की साउंड की एरर को दूर कर सकते हैं।